Hello, Cham. So this is part number two of top 100 best MCQs in business studies. I hope आपने video number one cover कर लिया है, जहाँ पे हमने 50 questions discuss किए. If not, I'll put the link of that video in the description. Make sure to cover it. अब यहाँ पर हम start कर रहे हैं question number 51 से. So this is like a case, और इस case के basis पर हमें 51 से 56 क्वेश्चंस को आंसर करना है. ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं कि वो हमसे पूछ क्या रहे हैं, फिर हम उसी माइंडसेट से केस को पढ़ेंगे. सो दे आर आस्किंग अस आइडेंटिफाई द फिलॉसफी दैट इज बीइंग फॉलोड बाय SNM थ्रू विच इट इज डिवाइडिंग द डिसीजन मेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज अमंग हायरार्किकल लेवल्स. वैसे मुझे केस पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, आई कैन स्टिल से द आंसर हियर, इट वुड बी डिसेंट्रलाइजेशन. क्योंकि जब हम डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी को, डिसीजन मेकिंग पावर को डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स को देने की बात करते हैं इन द ऑर्गेनाइजेशन, तो दैट इज डिसेंट्रलाइजेशन. मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस किया इन द वीडियो, जहां मैंने डिफरेंस कवर किया है डेलीगेशन का और डिसेंट्रलाइजेशन का. एंड ऑल्सो आई हैव शेयर्ड सम वेरी इंपॉर्टेंट टिप्स कि आप कैसे डिफरेंशिएट करेंगे दोनों के बीच में इन केस स्टडीज. ओके, सो डिसेंट्रलाइजेशन, डेलीगेशन, इससे रिलेटेड कुछ केस होगा. चलो देखते हैं, लेट अस रीड दिस. रीड द फॉलोइंग टेक्स्ट एंड आंसर क्वेश्चंस ऑन द बेसिस ऑफ द सेम. सारथी, द नेम हैज बीन एसोसिएटेड विद द मैन्युफैक्चरिंग एंड सेल ऑफ फैशन प्रोडक्ट्स सिंस 1960 व्हेन कपिल सारथी ओपन्ड हिज फर्स्ट रिटेल फैशन क्लोथिंग आउटलेट इन अहमदाबाद. Sarthi Cosmetics was incorporated in India in 1940 and became a member of the SNM family of companies in 1959. Sarthi Perfumes began operations in Gujarat in an existing administrative SNM facility in 1985. An important difference between SNM and most other companies is that instead of operating as one large corporation, it operates as 180 smaller companies, each focused on a specific product and area, implying selective dispersal of authority, recognizing the decision makers' need for autonomy as decision making authorities pushed down the chain of command. Ye sare words jo hai, ye key words hai related to decentralization. Decision making authorities pushed down the chain of command. It enables the company to maintain shorter lines of communication with customers and employees and accelerate the development of talent. Chaliye. So this has to be decentralization of authority. I would like to show this in your book also ki kahan par likha hai कि जब हम डिफरेंट लेवल्स को अथॉरिटी देने की बात करते हैं, सो दैट इज डिसेंट्रलाइजेशन. ओपन ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर, देखिए यहां पर आपको लिखा हुआ मिलेगा डिसेंट्रलाइजेशन में रिस्पॉन्सिबिलिटीज, डिसीजन मेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर डिवाइडेड अमंग हायरार्किकल लेवल्स एंड ऑल्सो डिसीजन मेकिंग अथॉरिटीज पुश्ड डाउन द चेन ऑफ कमांड. ये डिसेंट्रलाइजेशन में है. ठीक है, तो साथ साथ अपनी बुक में भी मार्क करते जाओ. Why is there need to apply the philosophy being followed by SNM, yani decentralization ki philosophy ko hame caution se apply karne ki kya zarurat hai, matlab soch samajh ke. As it can cause a delay in communication, nahi isse delay nahi hota hai. As it can cause disintegration of the organization, actually yes, ye bhi aapki book mein likha hua hai. Jab chapter end ho raha hai, wahan pe conclusion mein hum ise padhte hain. Very interesting. As a conclusion, it must be noted that in spite of its benefits, decentralization should be applied with caution, as it can lead to organizational disintegration if the departments start to operate on their own guidelines, which may be contrary to the interest of the organization. So decentralization must always be balanced with centralization in areas of major policy decisions. यानी decentralization के बहुत benefits हैं, ठीक है, but फिर भी इसे हमें सोच समझ के use करना है, because इससे organization के टुकड़े हो सकते हैं. It can lead to disintegration of the organization. मतलब क्या, अगर हमने हर लेवल को प्रॉपर डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी दे दी, तो हो सकता है वो अपने हिसाब से ही काम करने लग जाए, अपने इंटरेस्ट को ही सोचे और ऑर्गेनाइजेशनल इंटरेस्ट को ना सोचे. राइट, सो दिस इज अगेन
समथिंग जो आपकी एनसीईआरटी में लिखा है और आप इसे पढ़ के जाएंगे. आई शोड दिस इन योर बुक ऑल्सो. चलो आगे देखते हैं. द एप्लीकेशन ऑफ द फिलॉसफी डिस्कस्ड अबव कैन फॉस्टर अ सेंस ऑफ कॉम्पिटिशन अमंग द डिपार्टमेंट्स विच इन टर्न विल हेल्प द फर्म इन द फॉलोइंग मैनर. नाउ लेट मी टेल यू, ये एडवांटेजेस या इम्पॉर्टेंस ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन के एक पॉइंट में लिखी है बात. दिस इज एक्चुअली फैसिलिटेट्स ग्रोथ. अगेन आई वुड लाइक टू शो यू दिस इन योर बुक. जहां पर हम इम्पॉर्टेंस पढ़ रहे हैं डिसेंट्रलाइजेशन की, वहां पे एक पॉइंट है फैसिलिटेट्स ग्रोथ, जिसमें यही लिखा हुआ है कि अगर हम हर लेवल को अटोनमी देंगे, डिसीजन मेकिंग पावर देंगे, तो हर डिपार्टमेंट अपने हिसाब से काम कर पाएगा और एक दूसरे से कम्पीट करने की भी कोशिश करेगा. इट विल फॉस्टर अ सेंस ऑफ कॉम्पिटिशन एंड हेल्दी कॉम्पिटिशन इज गुड. हर कोई एक दूसरे से बेटर परफॉर्म करने की कोशिश करेगा. सो विद ईच डिपार्टमेंट डूइंग इट्स बेस्ट इन अ बिड टू आउटडू द अदर, द प्रोडक्टिविटी लेवल्स इंक्रीज एंड द ऑर्गेनाइजेशन विल बी एबल टू ग्रो एंड अर्न मोर प्रॉफिट्स. सो दिस इज फैसिलिटेट्स ग्रोथ. ठीक है देन. सो आई ऑलवेज एम्फसाइज कि एनसीईआरटी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी और सीयूईटी प्रेपरेशन के लिए भी. तो प्लीज इसे इग्नोर नहीं करना है. अगर आपने एनसीईआरटी से अभी तक नहीं पढ़ा हुआ है तो एटलीस्ट कीवर्ड्स आप जरूर कवर कर लीजिए, तो उससे आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी. कोट द लाइन फ्रॉम अबव विच हाईलाइट्स द इम्पॉर्टेंस ऑफ द फिलॉसफी टूवर्ड्स प्रोवाइडिंग मैनेजमेंट एजुकेशन टू एम्प्लॉइज. मेंटेन शॉर्टर लाइन्स ऑफ कम्युनिकेशन, accelerate the development of talent, selective dispersal of authority, recognizes decision makers need for autonomy. यहाँ पे employees की बात हो रही है. employees के लिए कौन सी advantage है यहाँ पर? That is accelerates the development of talent. जब हम अपने subordinates को decision making powers देते हैं, काम देते हैं, तो इससे initiative develop होता है subordinates के बीच में, उनका talent भी बढ़ता है क्योंकि उन्हें काम करने का मौका मिलता है और उन्हें autonomy भी मिलती है. चलिए then, as the decision making authorities pushed down the chain of command at S&M enterprises, it provides the benefit of quick decision making to the organization because the quick decision making is of course an advantage of decentralization. Why? Because there is no requirement for approval from many levels. Organization is able to generate more returns. There are innovative performance systems. It is a means of management education. So iska sahi answer hai ye. Quick decision making kyun hoti hai? Kyunki aapko kai levels se approval lene ki zarurat nahi hai. Jahan pe action hona hai wahi pe decision lena hai, तो काम जल्दी हो जाता है, क्विक डिसीजन मेकिंग होती है. ठीक है देन. द फिलॉसफी बीइंग फॉलोड बाय S&M इज नॉट फॉलोड बाय मोस्ट अदर कंपनीज. दिस टेल्स अस दैट दिस फिलॉसफी इज ऑप्शनल, कंपल्सरी, लिमिटेड टू सुपीरियर एंड हिज सबॉर्डिनेट, मियरली डन टू लेसन द बर्डन ऑफ द मैनेजर. सो लेट मी टेल यू, डिसेंट्रलाइजेशन एक ऑप्शनल एक्टिविटी है, डिपेंड करता है मैनेजमेंट के ऊपर, बट डेलीगेशन कंपल्सरी है. डेलीगेशन करना ही करना है बिकॉज एक पर्सन सारा काम खुद नहीं कर सकता है. वर्कलोड को हमें शेयर करना जरूरी है, कंपल्सरी है, बट डिसेंट्रलाइजेशन ऑप्शनल है, ये पॉलिसी डिस्क्रिशन पे डिपेंड करता है. चलिए तो हमारे केस से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर खत्म हो गए. नाउ लेट अस लुक एट दिस. Style and Fit, a footwear manufacturing company, has decided to offer 50% off on all its products due to the fall in demand of its products as more efficient substitutes have been introduced in the market. Identify the pricing objective. Pricing objective marketing chapter mein hum padhte hain. Included by the firm which has made the firm resort to discounting its products. So, जो हमारा बहुत important topic है factors affecting the price of a product, उसमें एक point है pricing objectives, जिसमें हम तीन objectives पढ़ते हैं, that is surviving in a competitive market, obtaining quality leadership and attaining market share leadership. तो अगर आपको अपने products को सस्ता बेचना पड़ रहा है, discount पे बेचना पड़ रहा है, यानी कि आपकी जो pricing objective है, that is surviving in a competitive market. बहुत सारे competitors हैं, मुश्किल से आप survive कर पा रहे हो, तो आपको अपने product को discount करना पड़ेगा. Do read those three objectives, very important. In fact, वो पूरा topic ही important है, factors affecting the price of a product. चलो आगे देखते हैं.
यहाँ पर हमें क्या बताना है, व्हाट विल बी द लास्ट स्टेप ऑफ द एक्टिविटी बीइंग फॉलोड बाय द मैनेजर। लास्ट स्टेप मतलब कोई प्रोसेस का स्टेप होगा, देखते हैं। अ सैनिटाइजर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी वांट्स टू बिकम अ मार्केट लीडर। फॉर दिस पर्पस द मैनेजर फॉलोज एन एक्टिविटी विद सर्टेन लॉजिकल स्टेप्स। The first step suggested by him is to increase profits by at least 30% in the next quarter. What will be the last step? तो यहाँ पे जो हमें steps दिख रहे हैं उससे भी पता लग रहा है कि planning की बात हो रही है, और of course logical steps. तो planning is a mental exercise, logical systematic thinking इसमें हमें करनी होती है, तो planning की बात हो रही है। First step उन्होंने जो follow किया है वो भी बता दिया, setting objectives. बट वॉट दे आर आस्किंग इज कि इस प्रोसेस का लास्ट स्टेप कौन सा है। सेटिंग ऑब्जेक्टिव तो फर्स्ट स्टेप है, लास्ट स्टेप कौन सा होता है? आफ्टर इम्प्लीमेंटिंग द प्लान फॉलो अप एक्शन, दैट इज मॉनिटरिंग, राइट? सो दिस इज द राइट आंसर। उसके बाद देखते हैं यहां पर हमें क्या बताना है। यहां पर हमें बताना है अकॉर्डिंग टू द प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट गिवन बाय फ्यूल, इफ इस्माइल हैज टू communicate with Hussain, who is at the same level of authority, then illustrate the route that he will have to traverse. पता लग रहा है वैसे कुछ scalar chain की बात हो रही है, एक बार देखते हैं। In Shaleen Private Limited, there is one head, Shaleen, who has two lines of authority under her. तो Shaleen के under यहाँ पर two lines of authority हैं। एक में है सारा, रजत, अभिषेक, इस्माइल, इस्माइल, क्रिस, और दूसरी में है लता, रूपा, गीत, हुसैन एंड प्रीति। ओके, नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में अगर इस्माइल को बात करनी है हुसैन से तो क्या रूट फॉलो करना होगा? नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में, नॉर्मल कोर्स ऑफ कम्युनिकेशन में इस्माइल अभिषेक से बात करेगा, फिर रजत, सारा, शालीन, लता, रूपा, गीत, हुसैन। दिस इज द रूट दैट ही हैज टू फॉलो एंड दिस इज द आंसर। तो कौन सी ऑप्शन यहाँ पर फिट बैठती है? दिस वन। इस्माइल अभिषेक से बात करेगा, अभिषेक रजत से, रजत सारा से, सारा शालीन से, शालीन लता से, लता रूपा से, रूपा गीत से, एंड देन फाइनली हुसैन से बात हो पाए। ठीक है, दिस इज स्केलर चेन, वन ऑफ द प्रिंसिपल्स गिवन बाय फ्यूल। चलो आगे देखते हैं। अकॉर्डिंग टू द टेक्निक ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट डिफरेंशियल पीस वेट सिस्टम, हाउ मच मोर विल अ वर्कर मेकिंग 60 यूनिट्स earn as compared to a worker making 49 units. If the standard output per day is 50 units and those who make standard output or more than the standard, they get 75 rupees per unit and those below get 65 per unit. यही तो होता है differential piece weight system, कि अगर आप standard या उससे ज्यादा units बनाते हो तो आपको per unit ज्यादा पैसे मिलेंगे, और अगर स्टैंडर्ड से कम बनाते हो तो पर यूनिट आपको कम पैसे मिलेंगे। तो एक वर्कर है जो यहाँ पे 60 यूनिट्स बना रहा है तो उसे 60 यूनिट्स के लिए मिलेंगे ज्यादा पैसे, क्योंकि स्टैंडर्ड से ज्यादा वो बना रहा है 75, और एक वर्कर है जो 49 यूनिट्स बना रहा है उसे मिलेंगे कम पैसे, उसे मिलेंगे सिर्फ 65 रुपीज। तो कितने का डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा? सो दिस इज 4500 and this is 3185. तो यहाँ पे जो डिफरेंस क्रिएट हो रहा है दैट इज 1315. ठीक है, एंड दिस डिफरेंस इज बिग इनाफ टू मोटिवेट दिस वर्कर टू वर्क हार्डर टू प्रोड्यूस मोर। चलिए आगे देखते हैं। नाउ दिस इज अ पिक्चर, इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी हमें देखने को मिल रहे हैं सैम्पल पेपर्स में, दे मे बी आस्क्ड इन योर एग्जाम। Identify the point of significance of management illustrated in the picture, yani importance of management. Yahan par likha hua hai company of the year, and they have also written here together everyone achieves more as a team. To ye batana mushkil nahi hai that they are actually referring to management helps in achieving group goals. Sabhi ka fayda ho raha hai, as a team aap zyada अचीव कर पा रहे हो और सभी का बेनिफिट हो रहा है। चलिए, नाउ दिस पिक्चर
इससे हमें पता लग रहा है कि nowadays women are participating more and more in the economic activities. They are a part of the workforce. Identify the dimensions of the business environment illustrated by the picture given above, in which Sapna, who has joined the workforce recently, is working on an accounting software. This picture is also given in your book. लोगों की जो perception है वो change हो रही है. मॉडर्न आउटलुक लोग डिवेलप कर रहे हैं. नाउ विमेन आर ऑल्सो एनकरेज टू वर्क. तो ये सोशल डायमेंशन है डेफिनेटली. एंड सिंस शी इज वर्किंग ऑन एन अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर, तो यहाँ पे टेक्नोलॉजिकल एनवायरमेंट की भी बात हो रही है. सो टेक्नोलॉजिकल एंड सोशल, ठीक है, ये पिक्चर भी आपकी एनसीईआरटी में है. चलिए उसके बाद देखते हैं. ABC Limited has debt equity ratio of 3:1, whereas XYZ Limited has debt equity ratio of 1:1. यानी इस हिसाब से देखें तो जो ABC Limited है वो ज्यादा debt use कर रही है. ये जो company है ये ज्यादा debt use कर रही है, ठीक है, क्योंकि ratio से पता लग रहा है ना. यहाँ पर equity का 3 times debt है और यहाँ पर equity के बराबर ही debt है. Name the advantage ABC Limited will have over XYZ Limited when the rate of interest is lower than the rate of return on investment. Agar rate of interest, yani aap ise cost of debt keh sakte ho, agar cost of debt kam hai return on investment se, to kya ABC Limited ko koi benefit hoga aur us benefit ka naam kya hai. So this is very simple. Ise hum kehte hain a situation of favorable financial leverage, जो मैंने बहुत डिटेल में कवर किया है वीडियोस में. मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, जरूर कवर करना अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है. यहाँ पर फेवरेबल फाइनेंशियल लेवरेज के केस में क्या होता है, अगर आप ज्यादा डेट यूज करते हो तो इससे EPS बढ़ता है, शेयर होल्डर्स का प्रॉफिट बढ़ता है, विच इज अ गुड थिंग. और इस सिचुएशन में हम फायदा ले सकते हैं ट्रेडिंग ऑन इक्विटी का. Now trading on equity यही तो है. It refers to the increase in the profits earned by the shareholders due to the presence of fixed financial charges like interest. यानी ज़्यादा debt लेने से यहाँ पे shareholders का benefit होता है and इस situation को हम trading on equity कहते हैं. और ये तभी arise हो सकती है when cost of debt is less than ROI. यानी जितना आपको return मिल रहा है वो ज़्यादा है और जो आपको खर्चा करना है, जो आपको interest देना है debt के ऊपर, वो कम है. चलिए, वेरी इंपॉर्टेंट. देन द साइज ऑफ एसेट्स, द प्रॉफिटेबिलिटी एंड कंपेटिटिवनेस आर अफेक्टेड बाय वन ऑफ द फाइनेंशियल डिसीजंस. स्टेट द डिसीजन इन्वॉल्व्ड विद रेफरेंस टू द गिवन स्टेटमेंट. नाउ यहां पर फाइनेंशियल डिसीजंस, ऑफ कोर्स फाइनेंशियल मैनेजमेंट चैप्टर में आप 3 फाइनेंशियल डिसीजंस पढ़ते हो, फाइनेंसिंग डिसीजंस, इन्वेस्टमेंट डिसीजंस और डिविडेंड डिसीजंस. इन्वेस्टमेंट डिसीजंस में भी एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन और एक शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन. लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजंस को हम कैपिटल बजटिंग डिसीजंस भी कहते हैं. तो जब बात होती है साइज ऑफ एसेट्स की, जो यू नो लॉन्ग टर्म एसेट्स है, फिक्स्ड एसेट्स है, कोई बड़ी मशीनरी है, प्लांट है, इक्विपमेंट है, वो हम खरीदें या नहीं खरीदें, जब हम ये डिसीजन ले रहे हैं तो वी आर टॉकिंग अबाउट कैपिटल बजटिंग डिसीजन. और इससे हमारी प्रॉफिटेबिलिटी और कंपेटिटिवनेस भी अफेक्ट होती है, राइट. सो दिस इज द की लाइन, प्लीज मार्क इट इन योर बुक, इट इज गिवन देयर. दिस इज द की लाइन फॉर कैपिटल बजटिंग डिसीजंस, ठीक है. चलो आगे देखते हैं. सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशंस डू नॉट अचीव देयर गोल्स बाय चांस बट बाय फॉलोइंग अ डेलिबरेट प्रोसेस. तो ये प्रोसेस क्या है? नाउ डेलिबरेट वर्ड देखकर बच्चे यहाँ पे कोऑर्डिनेशन कहते हैं, क्योंकि कोऑर्डिनेशन में हम वन ऑफ द फीचर्स पढ़ते हैं ना, कोऑर्डिनेशन इज अ डेलिबरेट फंक्शन. बट दिस इज नॉट द आंसर. द आंसर इज मैनेजमेंट. जो सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशंस होती है वो अपने गोल्स ऐसे ही बस तुक्के से नहीं अचीव कर लेती, बट बाय फॉलोइंग अ प्रॉपर डेलिबरेट प्रोसेस व्हिच इज मैनेजमेंट. और मैनेजमेंट एक प्रोसेस है, ये तो आपको पता है, बिकॉज इसमें सीरीज ऑफ फंक्शंस हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग. नाउ इफ यू वॉन्ट टू मार्क दिस लाइन इन योर बुक देन प्लीज डू दैट राइट अवे, क्योंकि एक काफी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है और एक की लाइन है जो मैं बहुत सारे वीडियोस में पहले भी डिस्कस कर चुकी हूं आपके साथ. सो हियर इट इज इन द स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर इटसेल्फ. सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशंस डू नॉट अचीव देयर गोल्स बाय चांस बट बाय फॉलोइंग अ डेलिबरेट
प्रोसेस, यहाँ पे मैनेजमेंट की जितनी भी डेफिनेशंस गिवन है आपको वर्ड टू वर्ड लर्न करने की जरूरत नहीं है, बट हाँ इतना देख जाओ कि अगर ये सेंटेंस गिवन है एमसीक्यू में तो आप क्या पहचान पाओगे कि इसका आंसर मैनेजमेंट होगा, दैट मच यू शुड बी एबल टू डू, बट यू डोंट हैव टू क्रैम इट वर्ड बाय वर्ड. चलो आगे देखते हैं. In 2020, Navya, her husband and one of her daughters flew from Bangalore to Delhi using a company's flight services. All of them had received boarding cards from the airlines. Navya stated in her lawsuit that the airlines left her entire family at the Bangalore airport without informing them, alerting them, despite the fact that they were already there. The family was forced to stay in a hotel and buy fresh tickets the following day. After hearing the plea, the State Consumer Disputes Redressal Commission ordered an airline business to pay Navya and her family ₹65,000, determine which consumer rights are being exercised in this situation. So let me tell you, consumer rights bahut zyada important hai, right to safety, right to be informed, right to be assured, right to seek redressal, right to be heard and right to consumer education. Now yahan pe right to be heard or right to seek redressal mein bache kafi confused hote hain, but I have deliberately added this question to tell you ki kaise aap pehchanenge. Yahan par baat ho rahi hai ki Navya ne pehle complaint file ki hogi, fir uski baat suni gayi aur fir usko compensation mil raha hai. तो यहाँ पे रिलीफ मिलने की बात हो रही है. सो दिस विल बी राइट टू सीक रिड्रेसल. अगर यहाँ पे सिर्फ कंप्लेन फाइल करने तक बात होती, उसके आगे कुछ नहीं लिखा होता, तो हम कहते हैं राइट टू बी हर्ड, क्योंकि उसमें हम राइट टू फाइल कंप्लेन की बात करते हैं. बट यहाँ पे उसे रिलीफ भी मिल रहा है, सो वी वुड गो विद दिस राइट टू सीक रिड्रेसल. ओके, इस क्वेश्चन से आपको और ज्यादा क्लैरिटी हो जाएगी. Aishwarya filed a complaint with the state commission after the owner refused to give her custody of the merchandise despite her paying the full price as per the terms and circumstances of the pricing system, determine which consumer rights are being exercised in this situation. So she has filed a complaint. ठीक है, आगे अभी कोई relief मिलने की बात नहीं हो रही, सिर्फ complaint file करने की बात हो रही है. So we would go with right to be heard. राइट, तो इस तरह से आप आइडेंटिफाई करेंगे. चलो आगे बढ़ते हैं. देन मूविंग ऑन, यहाँ पे हमें क्या बताना है, एन इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दिस फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट इज, विच फंक्शन अभी नहीं पता, देखना पड़ेगा हमें, केस पढ़ के पता लगेगा. देखते हैं. राधा स्टार्टेड अ होम कुक्ड फूड डिलीवरी डब्बा सर्विस. हर मदर, हु इज अ ग्रेट कुक, डिसाइडेड टू हेल्प हर. दे रिलाइड ऑन फ्रेंड्स एंड फैमिली फॉर ऑर्डर्स एंड देन ऑन वर्ड ऑफ माउथ. As a step in the process of ensuring that activities are performed as per the plan of supplying healthy, good quality, reasonable food and earning profit, she decided to keep both quantitative and qualitative benchmarks towards which she would strive to work. किसकी बात हो रही है? Quantitative, qualitative standard set करना, और फिर यहाँ पे लिखा है to ensure कि activities are being performed as per plans. यहां पर बात हो रही है किस function के बारे में? Controlling. पढ़ते हैं ना हम controlling में quantitative, qualitative standards के बारे में. तो controlling का हमें यहाँ पे feature बताना है. It is the first function of management? नहीं. It is the last function of management? नहीं. Please don't say that controlling is the last function of management, because it brings the management cycle back to the planning function. This is not the last function. ये पूरा cycle है जो चलता ही जाता है. It is both forward looking and backward looking. Yes, this is true. Controlling forward looking भी है, backward looking भी है. Backward looking because it is the post-mortem of past activities, और forward looking कि पास्ट में हमने जो गलतियां की, जब हम अपने प्लान्स को अचीव नहीं कर पाए तो फ्यूचर में हम कर पाए, इसके लिए हम लेते हैं करेक्टिव एक्शन. सो इट इज फॉरवर्ड लुकिंग एज वेल. इनफैक्ट प्लानिंग इज ऑल्सो बोथ फॉरवर्ड लुकिंग एज वेल एज बैकवर्ड लुकिंग. चलिए यहां पर देखते हैं क्या पूछ रहे हैं हमसे. आइडेंटिफाई द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट बींग डिस्कस्ड अबव. जब भी वो फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट पूछते हैं तो ऑब्वियसली आंसर होगा आउट ऑफ दीज फाइव, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग. चलो देखते हैं. रमन एंड वासुदेव वर टू एम्प्लॉयज हु वर एम्बेजलिंग एन इम्पोर्ट एक्सपोर्ट कंपनी इन वाराणसी. वो कोई चोरी कर रहे हैं, स्कैम कर रहे हैं. वेयर दे वर वर्किंग,
The finance manager of the company, Sampath Singh, became suspicious of the two employees when he realized that their activities were not being performed as per the plans. He installed a software program that could secretly log every single stroke of the suspect's computer keys and send an encrypted email report to the cyber police. The police were able to catch the two dishonest employees red-handed and arrest them. Very simple, similar example is given in a box in your book in controlling chapter. The answer is controlling. तभी इसमें हम पढ़ते हैं ना resistance from employees कि जो employees हैं उनको लगता है कि हम पे हर वक्त एक check रखा जा रहा है तो इसलिए वो resist भी करते हैं. But dishonest behavior को कैच करने के लिए हम कंट्रोलिंग यूज करते हैं, लाइक वी इंस्टॉल सीसीटीवीज टू कीप अ चेक ऑन द एक्टिविटीज ऑफ द एम्प्लॉयज. सो दिस इज कंट्रोलिंग एंड लाइक आई सेड इस तरह का एक सिमिलर एग्जांपल जो एक रियल लाइफ एग्जांपल है वो गिवन है आपकी बुक में इन अ बॉक्स. चलिए यहाँ देखते हैं. नेम द आउटकम ऑफ द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट विच इंक्लूड्स डिजाइनिंग ऑफ रोल्स टू बी फिल्ड बाय सूटेबली स्किल्ड पीपल एंड डिफाइनिंग द इंटर रिलेशनशिप बिटवीन रोल्स सो दैट एम्बिग्विटी इन परफॉर्मेंस ऑफ ड्यूटीज कैन बी एलिमिनेटेड. लेट मी टेल यू दिस एग्जैक्ट लाइन इज गिवन इन योर बुक. आउटकम ऑफ द ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन दैट इज एक्चुअली ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर. ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के लिए एक और कीवर्ड यूज होता है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज फ्रेमवर्क. ठीक है, और ये भी आउटकम ऑफ द ऑर्गेनाइजिंग फंक्शन. लेट मी शो यू दिस इन योर बुक, आप भी मार्क कर लीजिए. देखिए यहाँ पर लिखा है ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर इज द आउटकम ऑफ द ऑर्गेनाइजिंग प्रोसेस. और यहाँ पे और भी चीजें इंपॉर्टेंट है, जैसे फ्रेमवर्क मैंने बोला विद इन विच मैनेजरियल एंड ऑपरेटिंग टास्क आर परफॉर्म्ड. Then also a proper structure, organization structure is essential to ensure a smooth flow of communication. ये सारी जो lines हैं ये बहुत ज़्यादा important है, आप इन्हें mark कर लीजिए. चलो आगे देखते हैं. The aim of demonetization was not to curb corruption, नहीं ये तो aim था. Reduce the prices of real estate, अभी देखते हैं. Withhold the accumulation of black money gap. Generated by undeclared income, black money पे control करने के लिए भी हमने demonetization की. Counterfeit the use of high denomination notes for illegal activities. Yes, that was also an aim. जो aim नहीं था, that was to reduce the prices of real estate. हाँ, ये हो गया as a consequence in the short term कि real estate का price कम हो गया. But this was not the aim in the very first place, right? ये aim नहीं था कि हमें real estate का price कम करना है. चलो आगे देखते हैं. फ्रॉम द फॉलोइंग आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट एज पर द कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019. आपको पता है कि एक्ट अब चेंज हो चुका है. कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 आपको नहीं पढ़ना है, 2019 का एक्ट आपको पढ़ना है. तो लेटर सी इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है. नेशनल कमीशन हैज टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन ओवर द होल कंट्री फॉर कंज्यूमर प्रोटेक्शन. यस दिस इज ट्रू, बट यस हमें वो कंडीशन देखनी होगी कि वैल्यू ऑफ गुड्स और सर्विसेज शुड एक्सीड 10 crore. बट हाँ, केस किसी भी पार्ट ऑफ द कंट्री से हो सकता है फॉर नेशनल कमीशन. डिस्ट्रिक्ट कमीशन एंटरटेन्स कंप्लेन्ट्स वेयर द वैल्यू ऑफ गुड्स और सर्विसेज पेड एज कंसिडरेशन डज नॉट एक्सीड 1 crore. ठीक है, अपील अगेंस्ट स्टेट डिस्ट्रिक्ट अपील अगेंस्ट डिस्ट्रिक्ट कमीशन्स ऑर्डर्स कैन बी फाइल्ड इन नेशनल कमीशन. नहीं, ये सही बात नहीं है, क्योंकि पहले हमें स्टेट कमीशन पे जाना होगा. डिस्ट्रिक्ट कमीशन एंड स्टेट कमीशन आर सेट अप बाय द स्टेट गवर्नमेंट्स. यस, जो रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट होती है वो फॉर्म करती है. तो दिस इज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, यानी दिस इज द करेक्ट आंसर, क्योंकि उन्होंने हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं. Match the following P's of marketing mix with their explanation and choose the correct option. तो आपको पता है 4 P's marketing mix के, place, product, price, promotion. तो यहाँ पे कुछ हमें pictures भी given है, we have to match it. Price, it is the amount that the customer pays to enjoy the product. देखो ये tag लगा हुआ है ना, तो price tag, this would be matched with this. Promotion, it helps to grab the attention of the customers and influence them to buy the product. आप लोगों को बता रहे हो अपने product के बारे में, तो ये देखो loud speaker सा बना हुआ है ना, that you are telling others about your product. Product, it is a commodity produced or built to satisfy the need of an individual or a group. It can be tangible or intangible, or place which is easily accessible to potential
बायर्स और कस्टमर्स. देखो प्लेस के लिए वी वुड गो विद दिस. ये लोकेशन के लिए यूज करते हैं ना हम सिंबल, जैसे आप अपने गूगल मैप्स पे भी देखते हो. एंड प्रोडक्ट वुड बी दिस, कि जैसे ये एक बॉक्स है इसमें क्या चीज निकल कर आ रही है, दैट इज योर प्रोडक्ट. ठीक है, अब अगर हमें मैच करना हो तो वन वुड, ए वुड बी मैच्ड विद फोर, बी वुड बी मैच्ड विद थ्री, सी वुड बी मैच्ड विद टू एंड डी वुड बी मैच्ड विद वन. सो दिस इज द राइट आंसर. ठीक है, ये हमारा सही आंसर हो गया. चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन. डैश इज द प्रोसेस बाय विच द मैनेजर ब्रिंग्स ऑर्डर आउट ऑफ केओस, रिमूव्स कॉन्फ्लिक्ट अमंग पीपल ओवर वर्क और रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयरिंग एंड क्रिएट्स एन एनवायरनमेंट सूटेबल फॉर टीम वर्क. दिस हैज टू बी ऑर्गेनाइजिंग, दिस एग्जैक्ट लाइन इज गिवन इन योर एनसीईआरटी. तो यहाँ पे असाइनमेंट ऑफ ड्यूटीज, एस्टैब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप्स वाले जो स्टेप्स है वो हमें यही बताते हैं कि सबको पता है कि उनका क्या काम है. देर इज नो एम्बिग्विटी, देर इज नो कंफ्यूजन. एंड प्लीज मार्क दिस लाइन इन योर बुक हियर. ऑर्गेनाइजिंग इज अ प्रोसेस बाय विच द मैनेजर ब्रिंग्स ऑर्डर आउट ऑफ केओस, रिमूव्स कॉन्फ्लिक्ट ओवर पीपल अमंग पीपल ओवर वर्क और रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयरिंग एंड क्रिएट्स एन एनवायरमेंट सूटेबल फॉर टीम वर्क. ठीक है, चलो मूविंग ऑन. From the following, identify the statement which is correct about capital budgeting decision. Capital budgeting decision के लिए जो correct है, जो वही size of assets, profitability and competitiveness of the organization, ये चीजें affect होती हैं capital budgeting decision से. Long term investment decisions होते हैं ये. ये decisions reversible है? नहीं, इन्हें हम irreversible कहते हैं. These decisions include committing huge amounts of finance on a long-term basis. Therefore, they need to be taken with utmost care. Yes, this is actually correct. बहुत सारे पैसे यहाँ पे involved होते हैं और लंबे समय के लिए हमें पैसों को block करना होता है. इसलिए ये decisions बहुत सोच समझ कर लिए जाने चाहिए. एक बार आगे भी देख लेते हैं. These decisions do not affect the earning capacity. No, they do affect the earning capacity in the long run. Size of assets, profitability and competitiveness are not affected. No, they are affected by capital budgeting decisions. चलिए moving on. स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू हमें बताना है कौन सी करेक्ट है कौन सी नहीं. फाइनेंशियल प्लानिंग इज एसेंशियली द प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल ब्लूप्रिंट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन्स फ्यूचर ऑपरेशंस. आई ऑलवेज टॉक अबाउट दिस लाइन. ये की लाइन है फाइनेंशियल प्लानिंग की. तो दिस इज अ ट्रू स्टेटमेंट. देन फाइनेंशियल प्लानिंग इज डन ओनली फॉर लॉन्ग टर्म एंड फोकसेस ऑन कैपिटल एक्सपेंडिचर प्रोग्राम्स ओनली. नहीं, ऐसा नहीं है. फाइनेंशियल प्लानिंग शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिए की जाती है. तो स्टेटमेंट वन इज ट्रू एंड स्टेटमेंट टू इज फॉल्स. ओके, आई वुड लाइक टू शो दिस इन योर बुक एज वेल. कहां पर लिखा है कि फाइनेंशियल प्लानिंग सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होती है? हियर, फाइनेंशियल प्लानिंग इंक्लूड्स बोथ शॉर्ट टर्म एज वेल एज लॉन्ग टर्म प्लानिंग. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं. देन Which of the following is not a disadvantage of functional structure? Not a disadvantage. Less emphasis on overall enterprise objectives than the objectives pursued by a functional head. Aisa ho sakta hai. This is one of the limitations of functional structure. Conflict of interest may arise when the interests of two or more departments are not compatible. Yes, very much possible. May lead to increase in cost since there may be duplication of activities across products. Nahi, this is one of the limitations of divisional structure and not functional structure. Divisional structure mein bahut zyada repetition hoti hai, duplication hoti hai, isliye wo mehenga bhi hota hai. Jaise garment division hai, उसमें मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, एचआर डिपार्टमेंट है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है. फिर कॉस्मेटिक का डिवीजन है, उसमें भी मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, एचआर डिपार्टमेंट है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है. सो दिस इज ड्यूप्लीकेशन, रेपिटेशन हो रही है, इससे खर्चा भी ज्यादा होता है. सो दिस इज नॉट वन ऑफ द लिमिटेशंस ऑफ फंक्शनल स्ट्रक्चर. दिस इज एक्चुअली अ डिसएडवांटेज ऑफ डिविजनल स्ट्रक्चर. ठीक है, चलिए उसके बाद देखते हैं. What are they asking here? Identify from the following the correct option. The picture given below depicts important information related to a decision that a marketer has to take. Product related decisions होते हैं कुछ जो marketer को लेने होते हैं, जिसमें primarily हम बात करते हैं BPL के बारे में, that is branding, packaging, labeling. तो यहाँ पे क्या given है? Honey, उसकी manufacturing date,
लिखी हुई है, एक्सपायरी डेट लिखी हुई है, एमआरपी लिखा हुआ है, क्वांटिटी, इंग्रेडिएंट्स, फिर मैन्युफैक्चरर कौन है, ये सारी चीजें कहाँ पर लिखी होती हैं? प्रोडक्ट के लेबल पर लिखी होती हैं। सो दिस इज एक्चुअली द लेबल ऑफ द प्रोडक्ट। ठीक है, चलिए मूविंग ऑन देन। From 2003, all transactions and securities are to be settled within 2 days after the trade date, जिसे हम T+2 settlement कहते हैं और इसका नाम होता है rolling settlement. Rolling settlement. वैसे अब ये T+2 से T+1 हो चुका है, but yes, हमारी book में mentioned है, we should know the name. Okay then. Which of the following consumer rights under Consumer Protection Act 2019 gives the freedom to choose the consumers to access the variety of products at competitive prices? Iska jo naya naam hai, that is right to be assured, ya purana naam iska right to choose hai. Jo consumers hai, unke paas ye adhikar hai ki wo apne hisab se choose kar sake. They should be given a variety of products and according to their liking, according to their budget, वो चूज कर सके. सो राइट टू बी अश्योर्ड या राइट टू चूज. ओके देन, यहां पर वो आपसे क्या पूछ रहे हैं, दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ध्यान से देखना. टोमेटो लिमिटेड, अ फूड डिलीवरी सर्विस एप, हैज रिसेंटली फेस्ड क्रिटिसिज्म फॉर द टेम्परिंग ऑफ देयर प्रोडक्ट बाय देयर डिलीवरी बॉयज. टोमेटो लिमिटेड डिसाइडेड टू पुट अ hologram seal on the food packets in order to protect the contents from spoilage, leakage, pilferage, damage, along with a tag with a safety warning for the consumers to check the seal. Now, जब हम ये line पढ़ते हैं spoilage, leakage, pilferage, तो हमें packaging लग रहा है, ठीक है? But आगे देखो, with a tag which has a safety warning for the consumers to check the seal. Now, अब answer क्या होगा? हमें लेबलिंग भी लग रहा है, पैकेजिंग भी लग रहा है. सो लेट अस सी, व्हिच कॉन्सेप्ट ऑफ मार्केटिंग डिस्कस्ड अबव इज परफॉर्मिंग द इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ कम्युनिकेटिंग विद द पोटेंशियल बायर एंड प्रमोटिंग द सेल. यहां से क्लियर हो जाता है कि वो क्या पूछ रहे हैं. वो ये नहीं पूछ रहे कि स्पॉइलेज, लीकेज, पिल्फरेज से कौन बचाएगा प्रोडक्ट को. वो पूछ रहे होते फिर तो आंसर पैकेजिंग होता. वो कह रहे हैं कि कौन ये फंक्शन परफॉर्म करता है जिसमें हम कम्युनिकेट कर रहे होते हैं बायर्स से और जो प्रोडक्ट है उसकी सेल भी प्रमोट हो रही होती है. तो ये जो सेफ्टी वार्निंग हमने लगाई है जिससे हम कंज्यूमर को कुछ बता रहे हैं, दिस इज एक्चुअली लेबलिंग. एंड लेट मी टेल यू अगेन द इम्पोर्टेंस ऑफ एनसीईआरटी. यहां पर जहां पे आप लेबलिंग के फंक्शंस पढ़ते हो, एग्जैक्ट सेम लाइन इज गिवन देयर. सी, और ये मैं बहुत बार बताती हूँ, मैंने कीवर्ड्स वाले वीडियोस में भी बताया था, लेबल्स परफॉर्म नंबर ऑफ इंपॉर्टेंट फंक्शंस रिलेटिंग टू कम्युनिकेटिंग विद द पोटेंशियल बायर्स एंड प्रमोटिंग द सेल ऑफ द प्रोडक्ट. तो बीच में आपको यहाँ पे पैकेजिंग लग सकता है, बट देन व्हाट दे आर एक्चुअली आस्किंग इज for labeling. ठीक है, चलिए moving on then. Dash is a standing plan. Standing plan जैसा आपको पता है for activities which occur regularly. तो rules, methods, policies, procedures, ये हमारे standing plans होते हैं. So ये इसमें से answer है हमारा rule. आपकी book में clearly given है, if you want to mark you may mark here. देखो, स्टैंडिंग प्लान्स इंक्लूड पॉलिसीज, प्रोसीजर्स, मेथड्स, रूल्स. अगर आपको टाइप्स ऑफ प्लान्स डिटेल में समझने हैं विद केस स्टडीज, सो आई विल पुट द लिंक ऑफ दैट वीडियो इन द डिस्क्रिप्शन. बहुत डिटेल में मैंने आपको समझाया है, आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी टाइप्स ऑफ प्लान रिकग्नाइज करने में. ठीक है, चलो आगे देखते हैं. यहाँ पर प्रोजेक्ट नन्नी कली रन बाय शिवम एंड सोहन लिमिटेड वॉज स्टार्टेड इन 1998 and is one of the largest programs that enables underprivileged girls to complete 10 years of schooling. The project has impacted the lives of over 5 lakh girls from low-income group families across the country. So, kaun sa objective achieve kar pa rahe hai Shivam or Sohan Limited by doing so? That is, I think this is easy to say, social objective. Society ke liye wo kuch achha kar rahe hai yahan par. Chaliye. Then,
Identify the feature of coordination illustrated in the picture. Now, this picture is not from your NCERT, but is a very interesting picture. Coordination के features जो हमारे पास है उसके लिए हमने mnemonic बनाया हुआ है cupid. तो यहाँ पे देखो कैसे ये sort of wheels है और you can say departments है. हर कोई अपने department को अच्छे से चला रहा है and in turn the entire organization is moving forward towards the achievement of the goals. So this is coordination integrates group efforts. हर कोई effort कर रहा है, हर कोई मेहनत कर रहा है, but coordination इनके efforts को जोड़ रहा है, integrate कर रहा है. So this is what this picture is conveying. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं. then यहाँ पर वो क्या पूछ रहे हैं, द फैक्टर अफेक्टिंग वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट डिस्कस्ड अबव. वी हैव अ लॉट ऑफ फैक्टर्स, तो देखते हैं क्या है यहाँ पर. ड्यूरिंग द कोविड 19 पैंडेमिक द रेस्टोरेंट इंडस्ट्री फेस्ड मेनी चैलेंजेस. द स्लो डाउन लेड टू ह्यूज डिक्रीज इन डिमांड. फ्रॉम अप्रैल 2022 द इफेक्ट ऑफ कोविड स्टार्टेड रिड्यूसिंग. द इकॉनमी स्टार्टेड पिकिंग अप एंड अ बूम वॉज नोटिस्ड इन द रेस्टोरेंट इंडस्ट्री. As a result, larger amounts of working capital was required with increased production and sales. तो यहाँ पे boom की बात हो रही है और पहले जैसे slowdown था, so they are talking about business cycle. Business cycle में हम यही पढ़ते हैं recession, depression, boom या recovery. तो इसमें जो है हमारी working capital requirements change होती रहती हैं according to the business cycle. Then let us see यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं. Adapting to a change in consumer preference towards online shopping, Fast Service started a grocery delivery app. It is a platform that ensures 10-minute deliveries of groceries. Because of this service earned huge profit within a year, it planned to expand its operations and decided to raise funds by directly issuing securities to the investors. Kaun si market आप यूज कर रहे हैं टू रेज फंड्स. तो फाइनेंशियल मार्केट चैप्टर में से पूछ रहे हैं आपसे, दिस हैज टू बी प्राइमरी मार्केट. जब कंपनी सीधा फंड्स रेज करने की बात करती है, डायरेक्टली इन्वेस्टर्स को अपने सिक्योरिटीज इशू करने की बात करती है, सो दैट इज ऑब्वियसली प्राइमरी मार्केट और द न्यू इश्यूज मार्केट. चलिए, कैपिटल मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स आर रिस्कियर बोथ विद रिस्पेक्ट टू रिटर्न्स एंड प्रिंसिपल रीपेमेंट एज कंपेयर टू द मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स. दिस हाईलाइट्स द फॉलोइंग पॉइंट ऑफ डिफरेंस बिटवीन कैपिटल मार्केट एंड मनी मार्केट. तो वी हैव टू प्रिपेयर दिस डिफरेंस बिटवीन कैपिटल मार्केट मनी मार्केट. बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिस भी गिवन है. तो यहाँ पे ऑब्वियसली बात हो रही है सेफ्टी की. वेरी सिंपल टू से कि जो कैपिटल मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो थोड़े ज्यादा रिस्की हैं, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स कंपैरेटिवली सेफर हैं. ऑलराइट, देखते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स डज नॉट हाईलाइट द इम्पोर्टेंस ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग. फाइनेंशियल प्लानिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है. सो लेट अस सी डिटेल्ड प्लान्स ऑफ एक्शन प्रिपेयर्ड अंडर फाइनेंशियल प्लानिंग इंक्रीज वेस्ट ड्यूप्लीकेशन ऑफ एफर्ट्स एंड गैप्स इन प्लानिंग. नो, प्लानिंग कर रहे हैं इससे आपकी वेस्टेज थोड़ी इंक्रीज होगी. सो दिस इज नॉट द इम्पॉर्टेंस ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग, यानी दिस इज द करेक्ट आंसर. बट एक बार आगे भी देख लो, इट हेल्प्स इन फॉरकास्टिंग व्हाट मे हैपन इन फ्यूचर अंडर डिफरेंट बिजनेस सिचुएशंस. ट्रू, इट प्रोवाइड्स अ लिंक बिटवीन इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंसिंग डिसीजंस ऑन अ कंटीन्यूअस बेसिस. ट्रू, इट हेल्प्स इन अवॉइडिंग बिजनेस शॉक्स एंड सरप्राइजेस एंड हेल्प्स द कंपनी इन प्रिपेयरिंग फॉर द फ्यूचर. दैट इज ऑल्सो ट्रू. Alright, यहाँ पर वो क्या पूछ रहे हैं आपसे. By doing so, which of the following functions of marketing is being performed? Functions of marketing, मैंने आपको previous video में भी बताया था. Good morning, coffee पियो, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, BST पढ़ो, सो जाओ. Okay, देखते हैं. Roma Limited identified the needs of the customers for the successful marketing of their products. This was important for making an analysis of the available opportunities, threats, weaknesses and strengths of the organization. यानी यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, SWOT analysis कर रहे हैं. And help in deciding what opportunities can best be pursued by it. तो कौन सा function perform हो रहा है, बहुत ही ज्यादा simple है. The very first one that is given in our book, gathering and analyzing market information. जब आप अपनी enterprise का SWOT analysis कर रहे हो, market में surveys कर रहे हो, so that is gathering and analyzing market
information. Chaliye, moving on then. The GST Council, during its 50th meeting, resolved a prolonged debate on the tax treatment of online gaming, casinos and horse racing, deciding to impose a 28% levy on bets and wagers for all three activities and amend GST laws. Yani in activities pe aap maximum GST charge kar rahe ho to include online gaming. Which of the following is the most likely impact of the GST Council's decision on businesses in this industry? The cost of doing business will increase, leading to higher prices for consumers. Yes, of course. And this is what they want. Ye activities hum discourage karna chahte hain because this is like gambling. To ispe agar aap zyada tax impose karoge to ye mehenga ho jayega consumers ke liye and they would be discouraged from using these services. So this is the right answer, but aage dekho, businesses will move their operations to other countries with lower tax rates. Not necessarily, kyunki India is such a huge market, to aisa zaruri nahi hai, hoga. The government will receive more revenues from taxes. Theek hai, tax aap zyada receive kar paoge, but that is not the impact that we are looking at. The industry will become more competitive. Nahi, aisa nahi hai. यहाँ पे हम डिस्करेज करना चाहते हैं इसके यूज को, चीजें महंगी हो जानी चाहिए कंज्यूमर्स के लिए. दैट इज द इम्पैक्ट दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. नाउ रीड द फॉलोइंग टेक्स्ट एंड आंसर क्वेश्चन 91 टू 94 ऑन द बेसिस ऑफ द सेम. लेट अस रीड दिस देन. यमुना प्रसाद, अ स्मॉल शॉपकीपर इन बीकानेर राजस्थान, यूज्ड टू सेल द फेमस भुजिया सेव. इट वॉज अ क्विक सेलिंग प्रोडक्ट फॉर लोकल्स एंड फॉरन टूरिस्ट. His second generation expanded the business and got Yamuna Ki Bhujia registered with concerned authorities. Gradually, the brand offered a wide range of products to its customers like namkeen, sweets, bakery items, etc. However, Bhujia Save remained the most popular product of the brand, creating maximum revenue. Yamuna Ki Bhujia offered its products at competitive prices even while offering customer services like gift packaging and free home delivery to become a household name. Now it has virtually become a synonym for Bhujia Save in the market. So much so that people ask for Yamuna Ki Bhujia instead of Bhujia Save. Yani yahan pe branding ki baat ho rahi hai. Aapne apne product ko ek naam diya hai, ek brand name create kiya hai and that has become popular in the market. Yamuna Ki Bhujia has developed a strong distribution network in India and abroad by setting up retail outlets and reaching out to the customer through internet selling as well. All right, dekhte hain. So, promotion of the brand had always been low profile till the increase in competition pushed it to hire the services of a professional advertising agency, Vigyapan Private Limited, for promoting the product. On the advice of Vigyapan Private Limited, Yamuna Ki Bhujia has also worked upon managing public opinion by developing relations with the masses through sponsoring cultural and sporting events, maintenance of public parks, etc. Baat ho rahi hai public relations ki, aap apni company ki image ko achha karna chahte ho in the eyes of the public. Dekhte hain. His second generation expanded the business and got Yamuna Ki Bhujia registered with concerned authorities. With reference to the given text, Yamuna Ki Bhujia is a dash giving it a legal protection. This has to be trademark. Jab aap apne brand mark ko register karwa lete ho, jisse usse legal protection mil jati hai, to wo trademark ban jata hai. Yamuna Ki Bhujia offered its products at competitive prices even while offering customer services like gift packaging and free home delivery to become a household name. Identify the factor affecting the element of marketing mix being discussed above. So, yahan pe baat ho rahi hai price ki. That is the element of marketing mix. But price ko affect karne wale factors mein se aapse pooch rahe hain. तो वेन वी टॉक अबाउट कि हम एक्स्ट्रा सर्विसेज भी देते हैं कस्टमर्स को, जैसे गिफ्ट पैकेजिंग, फ्री होम डिलीवरी, तो ये कौन सा पॉइंट होता है हमारा अंडर फैक्टर्स अफेक्टिंग द प्राइस ऑफ अ प्रोडक्ट? दिस हैज टू बी मार्केटिंग मेथड्स यूज. लेट मी शो यू दिस इन योर बुक. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. हम अपने कस्टमर्स को कुछ एडिशनल चीजें देते हैं जिसकी वजह से हम अपने प्रोडक्ट का प्राइस थोड़ा ज्यादा भी चार्ज कर सकते हैं. जैसे देखो यहाँ पे क्वालिटी ऑफ सेल्समैन एम्प्लॉयड, quality and amount of advertising, sales promotion efforts, type of packaging, product differentiation, free home delivery,
ठीक है, सो दिस इज मार्केटिंग मेथड्स यूज्ड. चलो आगे देखते हैं. यमुना की भुजिया हैज डेवलप्ड अ स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क इन इंडिया एंड अब्रॉड बाय सेटिंग अप रिटेल आउटलेट्स एंड रीचिंग आउट टू द कस्टमर थ्रू इंटरनेट सेलिंग. आइडेंटिफाई द डिसीजन रिलेटेड टू द एलिमेंट ऑफ द मार्केटिंग मिक्स. तो एलिमेंट है ये प्लेस और फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें हम दो डिसीजंस पढ़ते हैं. एक तो हमें कौन सा चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन यूज करना चाहिए, कितने इंटरमीडियरीज होने चाहिए, और एक हम अपने प्रोडक्ट को कैसे फिजिकली मूव करेंगे फ्रॉम द प्लेस वेर इट इज प्रोड्यूस टू द प्लेस वेर इट इज फाइनली कंज्यूम बाय द कंज्यूमर्स. तो इसमें हमें जो डिसीजन लेना है दैट इज रिगार्डिंग द चैनल्स और यूजिंग इंटरमीडियरीज, क्योंकि हमें अपने प्रोडक्ट को जगह जगह अवेलेबल करवाना है थ्रू रिटेल आउटलेट्स, ऑल्सो थ्रू इंटरनेट सेलिंग. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं. ऑन द एडवाइस ऑफ विज्ञापन प्राइवेट लिमिटेड, यमुना की भुजिया हैज ऑल्सो वर्कड अपॉन मैनेजिंग पब्लिक ओपिनियन बाय डेवलपिंग रिलेशन विद द मासेस थ्रू स्पॉन्सरिंग कल्चरल एंड स्पोर्टिंग इवेंट्स, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक पार्क्स एटसेट्रा. नेम द डिपार्टमेंट इन द ऑर्गेनाइजेशन विच इज जनरली रिस्पॉन्सिबल फॉर परफॉर्मिंग द अबव टास्क. पहले तो ये जो टास्क है दिस इज पब्लिक रिलेशंस, एंड लेट मी टेल यू पब्लिक रिलेशंस का काम कौन करता है एक ऑर्गेनाइजेशन में. अगर आपके पास इसका सेपरेट डिपार्टमेंट नहीं है तो मार्केटिंग डिपार्टमेंट में भी ये काम कर सकता है. मार्केटिंग डिपार्टमेंट, इसका सेपरेट डिपार्टमेंट भी होता है कुछ ऑर्गेनाइजेशन में जो बड़ी है, पीआर डिपार्टमेंट, पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट. या फिर आप इस काम को आउटसोर्स भी कर सकते हो टू एन आउटसाइड एजेंसी जो इस काम को करने में है एक्सपर्ट. सो लेट अस सी. मार्केटिंग डिपार्टमेंट, a separate department created in the firm for the purpose, an outside agency, or any of the above, any of the above. ये भी आपके NCERT में लिखा हुआ है, ढूंढना. In the paragraph somewhere, dash gives rise to the organization structure. मैंने पहले भी बात की थी span of management की, एक manager अपने नीचे कितने subordinates को effectively manage कर सकता है. This decides कि हमें कितने managers की requirement है या the levels of management in the organization. Also gives rise to the organization structure. Then at support.com there is no reward or appreciation for a good suggestion. Thus the subordinates are not willing to offer any useful suggestions to their superiors. तारीफ तो कोई होनी नहीं है. अगर मैंने कोई अच्छी सजेशन दी, कोई राय दी, तो किसी ने कोई इंसेंटिव तो मुझे देना नहीं है. क्या फायदा कोई सजेशन देकर भी. सो दिस इज एक्चुअली लैक ऑफ प्रॉपर इंसेंटिव्स व्हिच इज वन ऑफ द कम्युनिकेशन बैरियर्स. अंडर किस कैटेगरी में हम ये पढ़ते हैं, पर्सनल बैरियर्स में. अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है कम्युनिकेशन बैरियर्स में या आपको कीवर्ड समझने हैं तो मैंने एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल्ड वीडियो अपलोड किया है. मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, जरूर देखना वहां से आप. चलिए आगे देखते हैं. मूविंग ऑन देन, यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं. मिस्टर सारथी द एक्स चेयरमैन ऑफ स्वदेश लिमिटेड बिल्ट अप हिज सक्सेसर बिफोर रिटायरिंग. Following the norms set up by himself, he handed over the reins of the company to the co-founder, Mr. Shravan, who had the potential to bring about the change in the behavior of others. Name the concept of management which was the reason why Mr. Sarthi chose Mr. Shravan to be his successor. Now, let me tell you, आपकी book में भी ये clearly लिखा हुआ है कि एक जो अच्छा leader होता है ना, वो अपना successor, यानी उसके जाने के बाद या उसके रिटायर हो जाने के बाद कौन उसकी जगह लेगा वो पहले से ही तैयार करता है. जैसे हम कहते हैं कि मिस्टर मोदी अमित शाह को या फिर योगी जी को एज अ सक्सेसर तैयार कर रहे हैं, राइट. सो दैट इज इफेक्टिव लीडरशिप. एक अच्छा लीडर हमेशा अपना सक्सेसर पहले से ही ढूंढ कर रखता है, उसकी ट्रेनिंग पहले से ही शुरू हो जाती है. सो दिस इज लीडरशिप. All right, then an important project at AMB Consultants is running behind schedule by a month. This has upset their clients and might affect the reputation of the company in the long run. No managerial action like assigning more workers, equipment or giving overtime has been able to solve the problem. What managerial action may now be taken by the company to avoid such a situation? So, we are behind one month from our target and
कोई चीज काम नहीं कर रही, ज्यादा वर्कर्स असाइन करने से भी प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही, ज्यादा इक्विपमेंट यूज करने से भी प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही, ओवर टाइम करने से भी प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही, तो अब क्या करें? देन द ओनली थिंग दैट वी आर लेफ्ट विद इज टू रिवाइज द स्केड्यूल. अपना स्केड्यूल ही चेंज करो. जैसे हम पढ़ते भी हैं कंट्रोलिंग में, जजिंग द एक्यूरेसी ऑफ स्टैंडर्ड्स, कई बार स्टैंडर्ड सेट ही हमारा ठीक नहीं होता है. अगर हम बात करें बी पॉइंट की, असाइनिंग एडिशनल वर्कर्स एंड इक्विपमेंट, तो ये नहीं, बिकॉज उन्होंने बोल दिया है दिस हैज नॉट बीन एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम, गेट परमिशन फॉर फर्दर ओवर टाइम, नहीं, दिस इज ऑल्सो नॉट बीन एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम. द ओनली थिंग दैट वी कैन डू राइट नाउ इज टू रिवाइज द स्केड्यूल. ठीक है, सो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. नाउ दिस इज सच एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था आपके CUET की प्रेपरेशन के समय, क्योंकि बच्चे इसे गलत कर रहे थे. अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स वर गिविंग द रॉन्ग आंसर टू दिस क्वेश्चन. सो एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. यहाँ पर एक बार पढ़ते हैं. विक्रांत जॉइन्स हिज फादर्स बिजनेस ऑफ ऑर्गेनिक मसालास नियर कोटगढ़ इन हिमाचल आफ्टर कंप्लीटिंग हिज MBA. इन ऑर्डर टू कैप्चर अ मेजर शेयर ऑफ द मार्केट, ही डिसाइडेड टू सेल द प्रोडक्ट इन स्मॉल अट्रैक्टिव पैकेजेस बाय यूजिंग द लेटेस्ट पैकेजिंग टेक्नोलॉजी. His father suggested that they hire financial consultants to estimate the amount of funds that would be required for the purpose and timings when it would be required. The concept being discussed by Vikrant's father links which financial decision with the investment decision? Now, अगर आप इस question को थोड़ा आधा अधूरा पढ़ो, अगर सिर्फ इस line पे focus करो, तो आपको answer लगेगा financial planning, because this is the key line for financial planning. कि financial planning से हम देखते हैं कि हमें कितने पैसों की जरूरत पड़ेगी और कब, to estimate the amount of funds and the timing when it would be required. ठीक है, तो mostly बच्चे इसका आंसर देते हैं financial planning, और उनको लगता है कि उन्होंने सही आंसर दिया, कि देखो उन्होंने की लाइन भी याद रखी है, दिस इज द आंसर. बट नो, दैट इज रॉन्ग. वो आपसे क्या पूछ रहे हैं, द कॉन्सेप्ट बींग डिस्कस्ड बाई विक्रांत फादर, विच इज ऑफकोर्स फाइनेंशियल प्लानिंग, बट दैट इज नॉट वट देर आस्किंग. दे आर नॉट आस्किंग यू द कॉन्सेप्ट, देर सेइंग ये जो कॉन्सेप्ट है ये किसी फाइनेंशियल डिसीजन को इन्वेस्टमेंट डिसीजन के साथ लिंक करता है, तो वो फाइनेंशियल डिसीजन कौन सा है जिसे ये कॉन्सेप्ट इन्वेस्टमेंट डिसीजन के साथ लिंक करता है. तो ये कॉन्सेप्ट तो फाइनेंशियल प्लानिंग है, बट लाइक आई सेड, वो आपसे ये नहीं पूछ रहे हैं. वो पूछ रहे हैं ये कॉन्सेप्ट किसी एक फाइनेंशियल डिसीजन को लिंक करता है, किसके साथ, इन्वेस्टमेंट डिसीजन के साथ. तो फाइनेंशियल डिसीजन वो कौन सा है? फाइनेंशियल डिसीजंस तीन होते हैं, फाइनेंसिंग, इन्वेस्टमेंट और डिविडेंड डिसीजंस. तो यहां पर आप देखें इंपॉर्टेंस में लिखा है फाइनेंशियल प्लानिंग की, दैट इट लिंक्स फाइनेंसिंग डिसीजंस विद द इन्वेस्टमेंट डिसीजन. तो दिस इज व्हाट दे आर आस्किंग. दिस वॉज द क्वेश्चन कि ये जो कॉन्सेप्ट है जो विक्रांत के फादर ने इस बात में यूज किया है, वो किस फाइनेंशियल डिसीजन को, विच वी हैड टू टेल, लिंक करता है इन्वेस्टमेंट डिसीजन के साथ. सो द आंसर इज फाइनेंसिंग डिसीजन. राइट, आई होप यू अंडरस्टूड दिस, क्वाइट इंटरेस्टिंग. ओके, आगे देखते हैं. राघव्स फ्रेंड रमन वर्क्स एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट इन सॉल्यूशंस लिमिटेड. रमन इन अ मीटिंग विद द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स टू द कंपनी केम टू नो दैट द फर्म वुड सून बी डिक्लेयरिंग अ बोनस इशू व्हिच वुड रिजल्ट इन इंक्रीज इन द प्राइस ऑफ द शेयर्स. कंसिडरिंग दिस, रमन एडवाइज्ड राघव टू परचेज द शेयर्स ऑफ सॉल्यूशंस लिमिटेड. तो आपको क्या लग रहा है, यहाँ पे हो रही है इनसाइडर ट्रेडिंग. जो एक कंपनी में काम करता है वो अपने फ्रेंड को कह रहा है कि भाई ये एक हिडन इंफॉर्मेशन है, अंदर की बात है, इनसाइड इंफॉर्मेशन है कि बोनस इशू आने वाला है और इससे प्राइस बढ़ जाएगा शेयर्स का, तो तुम अभी काफी सारे शेयर्स खरीद लो इस कंपनी के. दिस इज इनसाइडर ट्रेडिंग एंड दिस इज नॉट अलाउड, मतलब ये एक ऑफेंस है. तो विच फंक्शन ऑफ सेबी कैन कंट्रोल सच मैल प्रैक्टिसेस, दैट इज प्रोटेक्टिव फंक्शन. कि सेबी जो है वो ऐसी एक्टिविटीज को पकड़ के उन्हें पीनलाइज कर सकता है, दैट इज द प्रोटेक्टिव फंक्शन ऑफ सेबी. राइट, तो फंक्शंस ऑफ सेबी भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रोटेक्टिव, रेगुलेटरी, डेवलपमेंट फंक्शंस, अच्छे से पढ़कर जाएंगे. सो आई होप दिस वीडियो हेल्प यू. इफ इट डिड, तो प्लीज गिव दिस वीडियो अ थम्स अप एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स. बहुत
अच्छे एमसीक्यूज यहाँ पर हमने डिस्कस किए हैं। कमेंट्स में मुझे लिखकर बताना आपको कैसे लगे ये क्वेश्चंस, एंड ऑल्सो अगर आपकी कोई वीडियो रिक्वेस्ट है वो भी आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताएं। तो चलो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।